अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट आदिल और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम एक्सन कंपनी के एयर कंडीशनर में जो एयर कोड आते हैं उनके बारे में आज हम डिटेल से बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आपके पास एक्सन का एयर कंडीशनर है, आपके घर में लगा हुआ है, आपके ऑफिस में है, या आप एक ऐसी टेक्नीशियन है आपकी वर्कशॉप में कोई ऐसी आ जाता है जो एरर कोड दे रहा होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप कहीं कंप्लेन पर जाते हैं और वहाँ पर जाकर देखते हैं कि वो ऐसी एरर कोड दे रहा होता है, अगर दोस्तों आपको एरर कोड के बारे में पता होगा तो आप उसका जो फॉल्ट है वो 5 मिनट के अंदर ट्रेस कर लेंगे। अगर दोस्तों आपको एयर कोड के बारे में नहीं पता होगा तो बजाय दोस्तों आप एक चीज़ चेक कर लेंगे, आप फुल एयर कंडीशनर को चेक करेंगे, हर पार्ट को चेक करेंगे, जिसकी वजह से आपका काफ़ी टाइम भी वेस्ट होगा और आपको काफ़ी मुश्किलात भी आ सकती हैं। तो दोस्तों कंपनियां इसीलिए एयर कोड देती हैं ताकि जो टेक्नीशियन है उसको फॉल्ट ढूंढने में आसानी हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम एक्सन में जितने भी एयर कोड आते हैं कॉमन, उनके बारे में आज हम डिटेल से बात करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं या इस वीडियो पर पहली बार आ रहे हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको इस तरह रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा मिलेगा, आपने उस पर क्लिक कर देना है और साथ दोस्तों बेल आइकन भी होगा, आपने उसको भी लाजमी से प्रेस कर देना है ताकि मेरी जो भी दोस्तों नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और दोस्तों वीडियो को आपने लाइक ज़रूर करना है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों अगर आपके एक्सन एयर कंडीशनर में A1 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो इंडोर पीसीबी पर आएगा। तो दोस्तों इंडोर में जो पीसीबी बोर्ड लगा होता है, पीसीबी किट जिसको आप कहते हैं, अगर उसमें कोई ख़राबी आ गई है तो A1 का एरर कोड इंडोर की डिस्प्ले पर शो होगा। आपने दोस्तों उस पीसीबी को निकाल कर इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप पर लेकर जाना है, वहाँ से रिपेयर करके दोबारा लगाना है, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है A3 का। अगर दोस्तों आपके एक्सन एयर कंडीशनर में A3 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो ड्रेन लाइन पर आएगा। तो दोस्तों अगर ड्रेन लाइन बंद हो गई है, उसमें पानी जमा हो गया है या कुछ भी हो सकता है, तो काफ़ी दफ़ा दोस्तों ऐसा होता है अगर एयर कंडीशनर सर्विस होने वाला होता है तो एरर उस पर आता है। तो आपने दोस्तों इनडोर और आउटडोर को अच्छी तरह वॉश करना है, सर्विस करना है, उसकी जो ड्रेन लाइन है उसको अच्छी तरह सफा करना है, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है A6 का। अगर दोस्तों आपके एक्सन एयर कंडीशनर में A6 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो इंडोर ब्लोअर मोटर पर आएगा। तो दोस्तों इंडोर में जो ब्लोअर मोटर होती है, फैन मोटर, अगर वो नहीं चल रही होगी तो A6 का एरर कोड आएगा। अगर दोस्तों उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो हो गई है तो तब भी एरर कोड आ जाता है। तो दोस्तों आपने उस फैन मोटर को चेक करना है, उसका कैपेसिटर चेक करना है, कोई भी अगर ख़राबी है तो उसको आपने ख़त्म करना है, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है C4 का। अगर दोस्तों आपके एक्सन एयर कंडीशनर में C4 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो इंडोर हीट एक्सचेंजर पर आएगा। तो दोस्तों हीट एक्सचेंजर जो लगा होता है, अगर उसमें कोई ख़राबी आ गई है तो ये एरर कोड उस पर आ जाता है। तो दोस्तों आपने हीट एक्सचेंजर को चेक करना है, ठीक है। अगर वो ख़राब है तो उसको आप रिप्लेसमेंट कर दें, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है C9 का। अगर दोस्तों आपके एक्सन एयर कंडीशनर में C9 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो इंडोर रूम सेंसर पर आएगा। तो दोस्तों इंडोर रूम सेंसर जो टेम्परेचर सेंसर भी जिसको कहा जाता है, अगर वो काम नहीं कर रहा होगा तो C9 का एरर आएगा। तो आपने दोस्तों सेंसर को चेक करना है। बाज़ दफ़ा दोस्तों ऐसा भी होता है अगर आप एयर कंडीशनर को सर्विस करवाते हैं तो सर्विस के दौरान टेक्नीशियन उसको लगाना भूल जाता है, जिसकी वजह से ये एरर कोड आ जाता है। तो दोस्तों आपने उसको चेक करना है, उसका जो प्लग वगैरह है उसको अच्छी तरह बिठाना है, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है E1 का। अगर दोस्तों आपके एक्सन एयर कंडीशनर में E1 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो आउटडोर पीसीबी पर आएगा। तो दोस्तों आउटडोर में जो पीसीबी किट लगी होती है, अगर उसमें कोई फॉल्ट आ चुका है, कोई भी ख़राबी आ गई है, तो E1 का एरर आएगा। तो दोस्तों आपने उसको चेक करवाना है, अगर आप ख़ुद कर सकते हैं तो ख़ुद रिपेयर कर लें, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है E3 का। अगर दोस्तों आपके एक्सन एयर कंडीशनर में E3 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो हाई प्रेशर प्रोटेक्शन पर आएगा। तो दोस्तों बाज़ दफ़ा जो प्रेशर होता है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है कुछ किसी भी फॉल्ट की वजह से, तो E3 का एरर प्रोटेक्शन के तौर पर आ जाता है। तो आपने दोस्तों इस फॉल्ट को चेक करना है, उसको ख़त्म करना है, एयर कंडीशनर को ऑफ़ करना है, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा।
उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है E4 का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में E4 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो लो प्रेशर प्रोटेक्शन पर आएगा। अगर दोस्तों एयर कंडीशनर में कहीं से लीकेज हो चुकी है, कहीं भी गैस लीक हो रही है तो ये एरर कोड आएगा। तो दोस्तों आपने लीकेज को चेक करना है, अच्छी तरह उसको ख़त्म करना है और गैस को फिलअप करना है, प्रेशर को पूरा करना है, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है E5 का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में E5 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो कंप्रेसर ओवरहीट पर आएगा। तो दोस्तों अगर कंप्रेसर बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है तो E5 का एरर आएगा। तो दोस्तों कंप्रेसर ओवरहीट इसलिए होता है अगर उसमें कैपेसिटर ज़्यादा कैपेसिटी का लगा दिया गया या कैपेसिटर कमज़ोर है। इसके अलावा दोस्तों ऐसा भी होता है अगर आपके कंप्रेसर की वाइंडिंग कमज़ोर हो चुकी है तो E5 का एरर आ जाता है। तो इसके लिए दोस्तों आपने कंप्रेसर को चेक करना है कि वो क्यों गर्म हो रहा है। अगर वो कमज़ोर है तो उसकी जगह आप दूसरा कंप्रेसर लगाएं तो ये एरर कोड आपका फिर नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है E6 का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में E6 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो कंप्रेसर स्टार्टअप पर आएगा। तो अगर दोस्तों कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा तो तब भी E6 का एरर आ सकता है। इसके अलावा अगर कंप्रेसर स्टार्ट होता है लेकिन बहुत ज़्यादा एम्पेयर ले रहा है तब भी ये एरर आ जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर कंप्रेसर स्टार्ट होकर बंद हो जाता है तो तब भी ये एरर कोड आ जाता है। तो आपने दोस्तों कंप्रेसर को चेक करना है, वोल्टेज चेक करने हैं, कोई भी ख़राबी है उसको ख़त्म करना है तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है E7 का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में E7 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो आउटडोर DC फैन मोटर पर आएगा। तो दोस्तों आउटडोर में जो फैन मोटर होती है DC में, अगर उसमें कोई ख़राबी आ गई है तो E7 का एरर आएगा। तो उसको दोस्तों आपने अच्छी तरह चेक करना है कि उसमें क्या फॉल्ट है, उसको आपने ख़त्म करना है तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है EA का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में EA का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो 4-वे वाल्व पर आएगा। तो दोस्तों आउटडोर में जो 4-वे वाल्व लगा होता है, अगर उसमें कोई खराबी आ चुकी है, अगर वो काम नहीं कर रहा हीटिंग मोड पर या कूलिंग मोड पर, तो ये एरर कोड आएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपने उसको चेक करना है, अगर वो ख़राब हो चुका है तो उसकी जगह आप दूसरा लगा दें तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है F6 का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में F6 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो हीट एक्सचेंजर ओवरहीट पर आएगा। तो दोस्तों हीट एक्सचेंजर जो लगा होता है, अगर वो ख़ुद बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है तो F6 का एरर आएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपने हीट एक्सचेंजर को चेक करना है, अगर वो कमज़ोर पड़ गया है तो उसकी जगह आप दूसरा लगा दें, नया लगा दें, तो F6 का एरर फिर नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है H3 का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में H3 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो हाई प्रेशर स्विच पर आएगा। तो दोस्तों आउटडोर में एक HPS स्विच लगा होता है, हाई प्रेशर स्विच, अगर वो ख़राब हो चुका है, काम नहीं कर रहा तो H3 का एरर आएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपने उसको चेक करना है, अगर वो ख़राब हो चुका है तो उसकी जगह आप दूसरा लगा दें तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है E16 का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में E16 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो कॉइल सेंसर पर आएगा। तो इनडोर में दोस्तों एक कॉइल सेंसर लगा होता है, जब आप इनडोर का कवर खोलते हैं तो सामने ये फेंस के ऊपर एक सेंसर लगा होता है, कॉइल सेंसर, अगर वो काम नहीं कर रहा होगा तो E16 का एरर आएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपने उसको अच्छी तरह चेक करना है, अगर वो ख़राब है तो उसकी जगह आप दूसरा लगा दें तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास लास्ट एरर कोड है E30 का। अगर दोस्तों आपके एक्शन एयर कंडीशनर में E30 का एरर आ रहा हो तो इसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो आउटडोर कॉइल सेंसर पर आएगा। तो आउटडोर में भी दोस्तों एक कॉइल सेंसर लगा होता है कंडेंसर के साथ, अगर वो काम नहीं कर रहा होगा तो E30 का एरर आएगा। तो उसका दोस्तों आपने प्लग वगैरह चेक करना है, अगर वो ठीक है तो आपका सेंसर ख़राब होगा, उसको आप रिप्लेसमेंट कर दें तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। तो ये थे दोस्तों एक्शन में आने वाले एरर कोड जो कि मैंने आपके साथ शेयर किए। अगर दोस्तों इसमें से कोई कोड आपको मिस लगे तो आपने नीचे कमेंट कर देना है, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।